माशाल्लाह माशाल्लाह। जिस का पट्टा लगा लाइफ छोटा साइज, इसको हम आ गया हूँ। चलते हैं ना मालिक। भाई मैं चाह रहा हूँ नहीं है मछली है नसीब भाई इंस्पायर हुए हैं एक दो वीडियो देख के। ये अपना काशिफ फिशिंग फन है और वो कासिम भाई हैं, इन लोगों की वीडियो देख के इसने मुझे कल रात में ही बोला कि आज अपन लोग चलते हैं वहाँ पे दो दरिया। तो वहाँ पर कुछ सामान रखा हुआ था पहले का ना पुराना, तो उसमें हम लोगों ने सोचा कि आज जाके चेक कर लेते हैं। नहीं है चले। हमजा क्या लगा ये क्या दूर पे लगी हुई ये दिखाएंगे हमजा। डोर इंतजार करते हैं, अगर लगी तो अपने दोस्तों को दिखाएंगे। ये जा रही है डोर, तो मैं भी फेंक देता हूँ, एक डोर है एक डोर मैंने भी करके रखी हुई है अभी। तो सलमान मैंने सोचा हम केक सलमान क्या कहते हैं हाथ में आ गया आ गया, निकल गया सलमान, पानी के अंदर चला गया वो। व्यू देख सकते हैं आप, कितना प्यारा व्यू है। तो हम देखो मछली आ गई है माशाल्लाह माशाल्लाह। जिस का पट्टा लगा लाइफ छोटा साइज, इसको हम रिलीज कर देंगे ताकि इससे बड़ा मिले हमारे को। सलमान भी ज़रा इसको आज़ाद करके दिखाए। हमारे सलमान ने को लगा गिस्सत का पट्टा, लेकिन ये बहुत छोटे साइज़ का है। हम इसको बड़ा होने का मौका देंगे, बड़ा हो जाएगा जब पकड़ेंगे हम इसको। सलमान भाई रिलीज़ कर दें इसे आप। तो गाइस सब्सक्राइब होती है तो फिर आपको वीडियो दिखाऊंगा। निकल गई है, निकल आ गया हूँ। हो रही है बेटा, चल भाई अब उठते हैं निकलते हैं। तो ये जितना हमने फैलावा किया हुआ था ये सब चेक करना है, चेक करके फिर आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों हम जाने लगे थे।
ये जो हमारा चारा जो बच गया था, ये भाई बैठे हुए काफ़ी देर से फिशिंग कर रहे हैं, इनको हम देते हैं। जब हम देख रहा है भाई, जबरदस्त यार। हमजा जैसे ही देकर आता है, फिर हम निकलते हैं घर के लिए। घर के लिए रवाना हो रहे हैं। सलमान जी बताया आज का व्लॉग कैसा था हमारा? इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हम अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकें। जैसा बना